क्या आपने कभी सोचा है कि एक छींक आपकी जान ले सकती है? जी हाँ, छींक से जुड़ा एक ऐसा फैक्ट मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ, जो शायद आज से पहले आपने कभी नहीं सुना होगा। दरअसल छींकते वक्त आपको बहुत ज्यादा सावधानी बरतनी चाहिए। यदि आप बहुत जोर से छींकते हैं, तो भी आपको नुकसान हो सकता है। जोर से छींकने पर आप एक पसली को फ्रैक्चर कर सकते हैं। यदि आप एक छींक को दबाने की कोशिश करते हैं, तो आप अपने सिर या गर्दन में रक्त वाहिका यानी ब्लड वेसल्स को तोड़ सकते हैं, जिससे आपकी जान भी जा सकती है। तो याद रहे, अब से छींकते वक्त आप सावधानी बरतना बिल्कुल ना भूलें। और ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए फैक्ट्स इंस्पेक्ट चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।